हाय दोस्तों, मेरा नाम है विशाल सिंह और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल विशाल सिंह। तो वीडियो पे शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि रिंगटोन्स डाउनलोड कैसे करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। तो पहले अपने नेट को ऑन कर लीजिए। मेरा नेट ऑन है। फिर अपने ब्राउज़र में जाइए। अभी मैं अपने ब्राउज़र में जा रहा हूँ। अपने ब्राउज़र में जाने के बाद आपको सर्च करना, आपको कोई गाने का नाम सर्च करना है। जैसे मैं करता हूँ स्वैग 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 रिंगटोन। आपको गाने का नाम करना है और स्वैग रिंगटोन लिख देना है। तो आपको फर्स्ट में मिल जाएगा ZJ.net। इस वेबसाइट पर आपको ओके करना है। तो इस वेबसाइट पर ओके करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। मेरा नेट बहुत स्लो चल रहा है, इसके लिए मैं देखिए ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। आप यहाँ सर्च बॉक्स में जाकर कुछ भी सर्च वाले ऑप्शन में जाकर कुछ भी सर्च कर सकते हैं गाना और रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैंने स्वैग से करेंगे सबका स्वागत गाने की रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए प्रोग्रेस किया है। आप उसको देखिए। ये देखिए, आप चलाकर गाने को करेंगे सबका स्वागत। देखा। तो आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो थोड़ा नीचे आइएगा। यहाँ आपको कुछ लिखा दिखेगा, उस पर आपको ओके कर देना है। फिर आपके सामने दूसरा इंटरफेस नज़र आएगा। आपको सामने दूसरा इंटरफेस नज़र आएगा, देखिएगा। मेरा नेट बहुत स्लो चल रहा है, देखिए। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि वही सॉन्ग है दूसरा। स्वैग से करेंगे सबका स्वागत। तो हम इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। ये डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड होने लग जाएगा। आपको ये बताएगा योर रिंगटोन इज डाउनलोडिंग। देखा। फिर आपको यहाँ से क्वाइट कर लेना है। तो मैं आपको बताता हूँ कि रिंगटोन डाउनलोड हुई है या नहीं। तो आपको ये अलर्ट वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर ओके करना है। और ये देखिए आपकी रिंगटोन डाउनलोड हो गई। स्वैग से करेंगे सबका स्वागत। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट करें। धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।